हेलो फ्रेंड्स, माय सेल्फ रसिका पगारिया फ्रॉम अरहम जूनियर कॉलेज। इन लास्ट लेक्चर वी हैव स्टार्टेड अबाउट द ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर इन इंडिया। जस्ट लाइक वी स्टार्टेड विद द मनी मार्केट एंड कैपिटल मार्केट इन इंडिया। We have seen the introduction of money market, how finance play an important role in the economic development of the country. Then we seen the money market is a market for lending and borrowing of the short term funds. Then we have seen the organized sector and unorganized sector. Organized sector में हमने देखा RBI, we have seen the functions of RBI है. Then we have seen the commercial bank and its functions, cooperative bank, developmental financial institution and discount and finance house of India. Now, next we will be seeing today as an unorganized sector, that is indigenous banker, money lender, unregulated non-bank financial intermediaries. Organized sector are like Reserve Bank. Reserve Bank is the apex bank in the India. Reserve Bank plays a very important role today. Then functions of RBI are issue of currency note, bankers to the government, bankers bank, custodian of foreign exchange reserve, controller of credit, collection and publication of data, promotional and developmental function and other function. Commercial bank act as an intermediate in the country's financial system to bring the saver and investor together. See, अपने को account खोलना रहा तो अपन direct RBI में नहीं जाएंगे, loan चाहिए तो RBI में नहीं जाते, we go to the commercial bank. Functions of commercial bank, acceptance of deposit, providing loans and advances, ancillary function and credit creation. Now cooperative bank are supplementary to the commercial bank by meeting the credit need of the local population. Then development and financial institutions, it helps in the development of industry, agriculture and other key sectors. Now we are going to start with the unorganized sector. The unorganized market money in India comprise of indigenous banker, money lender and unregulated non-bank financial intermediaries. The activity of unorganized money market are largely, for the rural area itself. ये unorganized bank अपने को urban में इतना नहीं दिखाई देता, इतना भी in urban area, people mostly use the commercial bank, but unorganized banks are mostly found in the rural area. So first is the indigenous bank. First is the indigenous banker. They are the intermediate that functions, they are indigenous bank functions same as the commercial bank. They deal in indigenous short-term credit instrument such as hundi. The rate of interest differ from market to other one another. It acts similar to private bank and some part of a commercial bank. It is just a combination of commercial bank and private bank. Indigenous bank is nothing. They are important source of fund in unbanked area and provide loan to agriculture, trader and industry. So, indigenous bank provide loan agriculture sector. As they are found more in the rural areas, it is helpful for the small business, then agriculture area and etc. Next is the money lender. Money lender yani अपन देखते हैं बहुत से लोगों का धंधा रहता है गिरवी का, right? They are the money lenders in the market. जैसे अपने को अपन बोलते हैं कि बाबा देखो पैसा चाहिए ना, उधार चाहिए ना, तो ये दे रहा है ना, ये इसका यही काम है उधार देने का, तो यू गो टू हिम, ही विल गिव यू अ मनी, राइट? दोज आर नथिंग बट अ मनी लेंडर्स। हाँ, फिर वो जैसे अब बहुत से फार्मर्स क्या करते हैं, मेरी बेटी की शादी है बाबा, चल बाबा मैं वो मनी लेंडर से पैसे उधार पे ले लेता हूँ, उठाता हूँ पैसे उससे, एंड भले ही वो रेट ऑफ इंटरेस्ट कभी ज़्यादा होता है कभी कम होता है, इट डिपेंड्स अपॉन द मनी लेंडर, लाइक मनी लेंडर से हाउ द रिलेशन इज विथ योर मनी लेंडर उस पर डिपेंड रहता है। नाउ अनरेगुलेटेड नॉन बैंक फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज, दे इंक्लूड जे चिट फंड निधि एंड ऑल। चिट फंड यानी लाइक एवरी टाइम हर रोज कोई आदमी आएगा, हर रोज आदमी आता है, वी सेड ए पिग्मी, अदर वर्ड इज फॉर दैट पिग्मी, लाइक आते हैं वो घर पे, हर रोज अपने को एक अमाउंट देना पड़ता है या वीकली वी आर सपोज टू पे हिम और हर सर्टन अमाउंट एंड बाद में वो अपने को एक लमसम अमाउंट देंगे,
that is nothing but unregulated non-bank financial intermediaries. Then next is the Nidhi. Nidhi, ये चिट फंड बिजनेस वगैरह केरला तमिलनाडु साउथ साइड में चिट फंड बिजनेस बहुत ज़्यादा चलता है. वी डोंट सी मच इन दिस महाराष्ट्र एंड ऑल बट इट इज़ मोर इन द साउथ साइड. दे कलेक्ट फंड इज गिवन टू द चूजन मेंबर. चिट फंड मोस्टली ऑपरेट इन केरला एंड तमिलनाडु. निधि इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ म्यूचुअल फंड बेनिफिट फॉर द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ इट्स मेंबर. फिर अगर आपको लोन चाहिए, आपने चिट फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो और आपको लोन चाहिए, तो आप वो चिट फंड से आपने जो भी पैसा डिपॉजिट किया है कि आप उस पर लोन रेस्ट कर सकते हो खुद के लिए. दे प्रोवाइड लोन टू द इवन दे प्रोवाइड लोन टू द ट्रेडर स्मॉल स्केल इंडस्ट्री एंड अदर पर्सन बट दे आर अनरेगुलेटेड सो रेट ऑफ इंटरेस्ट कैन बी हाई ऑन देम. नाउ द रोल ऑफ मनी मार्केट इन इंडिया. रोल ऑफ मनी मार्केट. नाउ व्हाट इज मनी मार्केट. वी हैव सीन व्हाट इज मनी मार्केट एंड ऑल. Now what role does it play? Short term requirement of the borrower. Money market provides the short term financial need of the borrower. अगर आपको short term चाहिए तो आप bank के पास जाओ ना, आपको rate of interest भी कम लगेगा and your need जो भी आपको जिसके लिए भी आपको loan चाहिए था whatever the need you can fulfill it. Liquidity management. It facilitates better management of liquidity and money in the economy by the monetary authority. लीड्स लीड टू द स्टेबिलिटी. इससे क्या होता है, आप यू नो आप भरोसे की जगह से पैसा उठा रहे हो, तो इवन गवर्नमेंट कम्स टू नो कि लोन बाबा इतने इतना इतना लोन ये बैंक ने दिया है किसी और को, तो इतना इतना लोन रीपे करना है, इतना इतना लोन रीपे करेंगे, बैंक कलेक्ट करेगा तो उसको इंटरेस्ट इतना इतना आएगा. इससे क्या होता है, द गवर्नमेंट गेट्स प्रॉपर इन्फॉर्मेशन एंड दिस हेल्प्स इन द इकोनॉमिक स्टेबिलिटी ऑफ द कंट्री. अगर बहुत ज़्यादा बैंक लोन दे रही है, एक्सेस सब जा रहा है, तो व्हाट विल द गवर्नमेंट डू, व्हाट विल द आरबीआई विल डू. आरबीआई विल गिव देम अ वार्निंग कि नाउ यू आर नॉट सपोज टू पे गिव द लोन टू एनीवन. पहले जितने भी लोगों को लोन दिया है आप उनसे पहले पेमेंट कलेक्ट करो. इससे क्या होता है, प्रॉपर गाइडलाइंस मिलती है एंड देर इज अ स्टेबिलिटी. पोर्टफोलियो मैनेजमेंट. मनी मार्केट डील्स विद डिफरेंट टाइप्स ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दैट आर डिजाइंड फॉर द सूट द रिस्क एंड रिटर्न प्रेफरेंस ऑफ द इन्वेस्टर. This enables the investor to hold the portfolio of the different financial asset which in turn helps in minimizing the risk and maximizing the return. अभी बैंक जब लोन देती है तो वो कुछ तो सिक्योरिटी रखती है ना अपने पास, तो अपने को पता है मेरा ये सिक्योरिटी बैंक के पास है, मुझे ये छुड़ाना है जल्दी से जल्दी, तो अपन उस हिसाब से सारा मैनेजमेंट करते हैं. वी ट्राई टू डू दैट इन शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम ताकि रेट ऑफ इंटरेस्ट अपने को कम लगे. नेक्स्ट इज Equilibrating mechanism. Equilibrating mechanism means through allocation of resources and savings, money market helps to establish the market में demand and supply of money. It tries to balance that. अगर जितना मैं लोगों से savings आ रहे हैं मेरे पास, उतना ही मैं लोगों को loan दूँ तो ही balance रहेगा ना. ऐसा थोड़ी कि मेरे पास saving comes है and I am giving more loan, then my bank would be in the losses. I would be going in the losses. मेरे पास सेविंग्स ज़्यादा है और मैं लोन कम दे रही हूँ लोगों को, तो क्या है, मेरे पास पैसा है, अगर कोई ज़रूरतमंद आया तो मैं उसको दे सकती हूँ. देयर शुड बी अ बैलेंस बिटवीन द डिमांड एंड सप्लाई ऑफ मनी. देन फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट ऑफ द गवर्नमेंट. फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट ऑफ गवर्नमेंट मीन्स मनी मार्केट हेल्प्स इन द फुलफिलिंग द गवर्नमेंट नीड्स. लाइक गवर्नमेंट गवर्नमेंट को भी शॉर्ट टर्म लोन की ज़रूरत पड़ती है, ये करती है, तो इट कैन बाय फ्रॉम देयर. Then next is the implementation of monetary policy. Monetary policy is implemented by the central bank. It aims at managing the quality of money in order to maintain the requirement of the different sector. Like हर sector को मुझे कितना देना है आज, उसका मुझे policy बनाना पड़ेगा ना. अगर loan agriculture sector में चाहिए तो rate of interest उसका अलग रहेगा और इतना इतना मैं लोन agriculture को दे सकती हूँ. इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए चाहिए तो उसका एक रिजर्व रहता है, आई कैन पे दिस मच ओनली टू इंडस्ट्रियल सेक्टर बट द अमाउंट वुड बी बिग. तो हर एक किसी का एक मेरे पास थोड़ा सा रिजर्व रहता है एंड आई हैव अ प्रॉपर प्लानिंग ऑफ ऑल द सेक्टर. इकोनोमाइजेस द यूज ऑफ कैश. मनी मार्केट डील्स विद द वेरियस इंस्ट्रूमेंट दैट आर क्लोज सब्स्टिट्यूट ऑफ मनी एंड नॉट एक्चुअल मनी. इट इकोनोमाइजेस द यूज ऑफ कैश.
कैश का प्रॉपर यूटिलाइज हो रहा है ना आज अपने पास सेविंग आ रहा है, वी आर गिविंग इट एज अ लोन टू समवन. व्हाट इज हैपनिंग, अपना कैश प्रॉपर यूटिलाइज होता है. ग्रोथ ऑफ कॉमर्स ट्रेड एंड इंडस्ट्री, मनी मार्केट हेल्प्स इन द ग्रोथ ऑफ कॉमर्स ट्रेड एंड इंडस्ट्री. हाउ कम, इनको दे बैंक प्रोवाइड देम वेरियस अदर फैसिलिटीज लाइक ओवरड्राफ्ट, डिमांड ड्राफ्ट, हाँ लोन फैसिलिटीज सब देती है. बैंक उनको कुछ चीज़ों में छूट भी देती है. इससे क्या होता है, अपना कॉमर्स ट्रेड इंडस्ट्री, ट्रेड एंड इंडस्ट्री क्या होता है, अपना बढ़ता है. वो जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे अपना इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, अपने आप मनी मार्केट बढ़ेगा एंड एवरीथिंग वुड बी अ स्टेबलाइज्ड. सो द रोल ऑफ मनी मार्केट इन इंडिया इज लाइक शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट ऑफ बोरोवर, लिक्विडिटी मैनेजमेंट, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, इक्विलिब्रेटिंग मैकेनिज्म, फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट ऑफ द गवर्नमेंट, implementation of monetary policy, economize the use of cash, growth of commerce trade and growth of commerce industry and trade. Now अभी इतना important function कर रहे हैं तो उनको कोई problem नहीं आएगी क्या? Even they have to face some certain problems. What problem they will be facing? Dual structure of money market. अभी इसमें dual structure यानी क्या, there are both the sector organized and unorganized sector. RBI has to look after both the sector. ऐसा है क्या RBI है का ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज सेक्टर के ऊपर कुछ भी काम नहीं है, कुछ भी रोल नहीं है? नो, इट डजेंट हैपन. सो RBI has to look after both organized and unorganized sector. Rate of interest दोनों का अलग अलग है, तो there's a huge problem. So dual structure of money market plays a major problem today. Lack of uniformity in the rate of interest. हर जगह से अपने को rate of interest अलग अलग मिल रहा है. ऑर्गेनाइज सेक्टर से अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर से रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग है. आप किसके पास से बाय करोगे, इट्स ऑल डिपेंड अप टू यू. बहुत सारे बैंक है, हर बैंक का अलग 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 रेट ऑफ इंटरेस्ट है. सो दिस क्रिएट्स अ प्रॉब्लम. शॉर्टेज ऑफ फंड, मनी मार्केट फेसेस अ शॉर्टेज ऑफ फंड ड्यू टू इनएडुकेट सेविंग. हमेशा सेविंग की वजह से क्या होता है, अपने पास प्रॉपर फंड नहीं रहते हैं. लोगों को क्या रहता है, सेविंग बैंक में क्यों करूं, मैं घर पे ही सेव कर लेता हूं, मैं उसको पैसा दे देता हूं, मेरे घर वालों को किसी को उधर चाहिए तो उनको दे देता हूं. दिस ऑल हैपेंस इन द रूरल एरिया एज द पीपल आर अनएजुकेटेड, दे ट्राई टू बैंक जाना, बैंक में सेविंग करना, दे आर नॉट हैबिटेड टू इट. हाँ अर्बन एरिया में लोगों को है सेविंग्स का वगैरह, बट इधर रूरल एरिया में नहीं है. सो इट क्रिएट्स अ बिग प्रॉब्लम, शॉर्टेज ऑफ फंड्स. देन सीजनल फ्लक्चुएशन, डिमांड फॉर फंड डिपेंड्स अपॉन द सीजन. ड्यूरिंग पीक सीजन, जैसे अभी मैंगो का सीजन है, तो जिन लोगों को मैंगो का बिजनेस शुरू करना है, दोज हु आर डीलिंग विद द मैंगोज, उनको एक साथ पेमेंट करने पड़ता है सामने वाली पार्टी को, इतना पैसा नहीं रहता उनके पास. सो दे गो टू द बैंक, दे गेट द लोन. जैसे जैसे कमाते हैं सीजन में, वैसे वैसे बैंक को रिटर्न करते जाते हैं. तो ये क्या हो गया, सीजनल फंक्शन हो गया. सेम थिंग विद द क्लॉथ मार्केट, जैसे अभी स्कूल का सीजन है राइट, अभी स्कूल और ही ओपन्स होते हैं, तो पीपल नीड टू बाय, जो लोग स्कूल के कपड़े यूनिफॉर्म वगैरह जो शॉपकीपर बेचता है उसको क्या करना पड़ता है, उसको बहुत ज़्यादा स्टॉक रखना पड़ता है अभी स्कूल के बच्चों के हिसाब से एज़ पर द स्कूल्स यूनिफॉर्म. उसको क्या है, तो ही आस्क फॉर द लोन. तो वो पेमेंट करने के लिए बहुत बार बैंक से लोन लेता है ताकि वो पेमेंट करके बहुत सारा स्टॉक उठा सके. जैसे स्कूल स्टार्ट हो गई एक दो महीने का, क्या होता है उसका सीजन कम हो जाता है. सो दिस इज नथिंग बट अ सीजनल फ्लक्चुएशन. लैक ऑफ फाइनेंशियल इंक्लूजन, बैंकिंग फैसिलिटी इन द कंट्री आर स्टिल इनएडुकेट एंड इनएक्सेसिबल टू वैल्यूएबल ग्रुप सच एज वीकर सेक्शन एंड लोअर इनकम. दिस शो लैक ऑफ दिस क्रिएट्स एन इंक्लूजन. अभी व्हेन ड्यूरिंग द लॉकडाउन गवर्नमेंट डिक्लेयर की बाबा गरीबों को उनके अकाउंट में 500 रुपये आएगा, 1000 रुपये आएगा, ऐसे जब बोला था तो लोगों ने क्या किया, दोज पुअर पीपल व्हाट दे डिड, वीकर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी व्हाट दे डिड, जिनका बैंक में अकाउंट है वो चले गए बैंक से पैसे निकालने 500 रुपया. बट डिड दे गो टू ATM, नो, बिकॉज दे आर नॉट अवेयर ऑफ दैट ATM मशीन, हाउ टू यूज दैट, उससे पैसा कैसे निकलेगा, उनको ये सब कुछ भी नहीं पता. तो उन्होंने क्या किया, बैंक में रश करना शुरू कर दिया. तो क्या है, उनको प्रॉपर बैंकिंग का नॉलेज आज भी नहीं है. डिले इन टेक्नोलॉजिकल अपग्रेड, एडवांस टेक्नोलॉजी जितनी चाहिए उतनी आज अपने पास नहीं है,
Still, we are trying to update our technology. Still, India is trying its best to use the best technology, whatever it can use, and provide better service to its people. So these are the problem of money market. Now, reform introduced in the money market. Introduction of new institutions such as treasure bill of varying maturity period, commercial paper, certificate of deposit, and market money market mutual funds. Maturity period yani हर अलग अलग रहता है. जैसे आप फिक्स डिपॉजिट करते हो, कभी 13 months का होता है, कभी इट्स फॉर 3 years. सो ये मैच्योरिटी पीरियड अलग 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 रहता है. कमर्शियल पेपर यानी सपोज यू आर टेकन फ्रॉम लोन फ्रॉम मी, और मैं आपको लिख के दे रही हूँ कि इसने मेरे पास से लोन लिया है और ये मेरे पास सिक्योरिटी रखी है. दैट इज़ नथिंग बट अ कमर्शियल पेपर. सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट मतलब व्हेनेवर यू गो टू बैंक, आप फिक्स डिपॉजिट करो, कुछ भी करो, रिकरिंग डिपॉजिट करो, आपको बैंक सर्टिफिकेट देती है कि बाबा इतने इतने टाइम का फिक्स डिपॉजिट इसने किया है एंड वी विल पे, और इसका डेट ऑफ मैच्योरिटी है, ब्ला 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 ब्ला. मनी मार्केट म्यूचुअल फंड. मनी मार्केट म्यूचुअल फंड इज नथिंग बट इट एक्ट्स एज अ म्यूचुअल फंड. नाउ नेक्स्ट इज आरबीआई रेपो एंड रिजर्व रेपो वेर इंट्रोड्यूस्ड अंडर द लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी. फर्स्ट विल नो द लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी क्या है, देखते हैं उसके अंदर आरबीआई रेपो और रिजर्व रेपो क्या है. उसके अंदर लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के अंदर आरबीआई रेपो एंड रिजर्व रेपो आता है. व्हाट इज रेपो? आरबीआई रेपो मीन्स सपोज आई एम अ बैंकर एंड यू आर अ आरबीआई. आप आई एम सपोज टू कीप 20% रिजर्व विथ यू आरबीआई. सपोज अभी ऐसे कुछ हो गया कि मेरा बैंकरप्ट हो रहा है, then I can ask for that 20% reserve. Okay, that is sorted. Now, RBI को कभी कभी पैसों की जरूरत पड़ती है, तो RBI क्या करता है, bankers के पास जाता है. bankers को बोलता है इतना इतना rate of interest देता हूँ मैं आपको. RBI tells to the banker कि I'll pay you this much rate of interest और I can give you this much security. Just today, we need the fund. So, आपके पास जो भी excess है, इतना इतना आपके पास excess है, वो मेरे को दे दो. So this is nothing but a repo and reserve repo. Interest rate to be largely determined by the market force. Market में कितना क्या है कैसा situation है उसके ऊपर interest rate चलता रहता है. Then national electronic fund transfer and real time gross settlement were introduced as an improved payment infrastructure. Then electronic service अपने को दी जाती है. आज अपन transfer fund कर सकते हैं फटाफट. NEFT अपन बोलते हैं. अगर 2 lakh से नीचे अमाउंट रहा तो वी आर सपोज टू डू NEFT, दैट इज नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर. एंड RTGS बोलते हैं, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट मतलब RTGS रहता है. 2 lakh के ऊपर पैसा आप RTGS कर सकते हो. क्या है, आप चेक लिख के दोगे, वो चेक क्लियर होगा, ये वो. उससे बेटर वॉट यू कैन डू, यू कैन डू NEFT. अगर 2 lakh से कम है, 2 lakh से ज़्यादा है, देन यू कैन डू RTGS. ये फैसिलिटी बैंक अपने को देती है. देन इलेक्ट्रॉनिक डीलिंग सिस्टम वॉज इंट्रोड्यूस टू ब्रिंग अबाउट टेक्नोलॉजिकल अपग्रेड. टेक्नोलॉजिकल अपग्रेड करने के लिए अपने को ATM मशीन दे रही है. आज अपन ATM मशीन के थ्रू पैसा डिपॉजिट भी कर सकते हैं और पैसा निकाल भी सकते हैं. सो दिस वॉज टू ब्रिंग द अपग्रेडेशन इन द टेक्नोलॉजिकल. नेक्स्ट इज द कैपिटल मार्केट इन इंडिया. वॉट इज कैपिटल मार्केट? कैपिटल मार्केट इज अ मार्केट फॉर लॉन्ग टर्म फंड. सी मनी मार्केट वॉज फॉर द शॉर्ट टर्म एंड कैपिटल मार्केट इज फॉर द लॉन्ग टर्म फंड्स. कैपिटल मार्केट इज अ मार्केट फॉर लॉन्ग टर्म फंड्स बोथ इक्विटी एंड डेब्ट रेस्ड विद इन एंड आउटसाइड द कंट्री. द डिमांड फॉर लॉन्ग टर्म फंड्स कम्स फ्रॉम एग्रीकल्चर, ट्रेड एंड इंडस्ट्री. Development on effective capital market is necessary for promoting more investment as well as achieving the economic growth. The demand from scale the individual saver, corporate saving, insurance company, all comes for the, and this is the capital market. Now the structure of capital market in India. The capital market in India comprised of the government security market, industrial security market, developmental financial institution and financial intermediaries. See, government securities, उसके बाद industrial security market में
न्यू इशू मार्केट एंड ओल्ड इशू मार्केट. न्यू इशू मार्केट में क्या आता है, IFSCI, ICICI, SFCS, IDBI, IIBI, UTI. एंड ओल्ड इशू में नथिंग कम्स इन द ओल्ड इशू. देन सॉरी इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी मार्केट में न्यू इशू मार्केट है और ओल्ड इशू मार्केट है. एंड डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में आता है ये IFCI, ICICI, SFCS, IDBI एंड IIBI, UTI. देन फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज में आता है मर्चेंट बैंक, म्यूचुअल फंड, लीजिंग कंपनीज, वेंचर कैपिटल कंपनीज एंड अदर्स. सो लेट्स लुक द गवर्नमेंट सिक्योरिटी मार्केट. वॉट इज द गवर्नमेंट सिक्योरिटी मार्केट? इट इज नथिंग बट अ गवर्नमेंट सिक्योरिटी मार्केट. लाइक ये गवर्नमेंट सारा कंट्रोल करता है. इट इज फॉर द इट इज डील्स इन द गवर्नमेंट एंड सेमी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज सच एज सिक्योरिटी कैरिड ऑन फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट. लाइक गवर्नमेंट के लिए ये काम करती है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पे. इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी मार्केट, सी हर इंडस्ट्री के भी अपने अपने शेयर्स, बॉन्ड्स, डिबेंचर्स रहते हैं. फिर वो इशू करना, एवरीथिंग इज डन बाय द कैपिटल मार्केट इन इंडिया. इट डील्स विद द शेयर्स एंड डिबेंचर्स इशूड बाय द ओल्ड एंड न्यू कंपनीज. इट इज फर्दर डिवाइडेड इन टू प्राइमरी मार्केट एंड सेकेंडरी मार्केट. प्राइमरी मार्केट हेल्प्स टू रेज द फ्रेश कैपिटल एंड वेर एज थ्रू शेयर्स एंड डिबेंचर. सेकेंडरी मार्केट डील्स विद द सिक्योरिटीज दैट हैज बीन ऑलरेडी इशूड बाय द कंपनीज. सो स्टॉक एक्सचेंज प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल हियर. स्टॉक एक्सचेंज एंड नेशनलाइज एक्सचेंज आर द प्राइमरी स्टॉक एक्सचेंज इन द कंट्री. देन डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दे प्रोवाइड मीडियम एंड लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल असेसमेंट टू द प्राइवेट सेक्टर. इट इंक्लूड्स IFCI एंड इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट बैंक ऑफ इंडिया एंड इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बैंक ऑफ इंडिया कम्स इन द डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. नेक्स्ट इज द फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज. फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज आर द लिंक बिटवीन द एडवाइजर बिटवीन बोरोवर टू मीट द फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव ऑफ बोथ द पार्टी. दिस एक्ट एज अ मीडियम. जिसको लोन चाहिए और ये इट्स अ दे कंसिस्ट ऑफ मर्चेंट, म्यूचुअल फंड, रेजिंग लीज कंपनी, कैपिटल वेंचर कैपिटल कंपनीज एक्सेट्रा. इट एक्ट एज अ इंटरमीडिएट बैंक. जिसको लोन चाहिए और ये बैंक बीच में है, लोन एक थर्ड पार्टी को चाहिए, तो टैक्स एंड फाइनेंशियल इंटरमीडिएटर. इसमें क्या है, थर्ड पार्टी भी कमाता है और बैंक भी कमाती है. नाउ रोल ऑफ कैपिटल मार्केट इन इंडिया. अभी कैपिटल मार्केट इज फॉर द लॉन्ग टर्म, तो उसका कुछ तो इम्पोर्टेंस रहेगा. हाँ, दैट इज मोबिलाइजिंग लॉन्ग टर्म सेविंग. मोबिलाइजिंग लॉन्ग टर्म सेविंग मीन्स टू इंक्रीज द डिमांड इन द म्यूचुअल फंड्स. जो भी कैपिटल मार्केट क्या है, लॉन्ग टर्म सेविंग्स के लिए ये करता है. बहुत सा क्या है, सेल ऑफ सिक्योरिटी. जब भी अपने को शेयर्स, बॉन्ड सेल करने हैं, व्हेन वी वांट टू बाय दैट, देन दिस कैपिटल मार्केट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल. और इसमें ज़्यादा सेविंग्स होता है अपना. देन प्रोवाइड इक्विटी कैपिटल. कैपिटल मार्केट प्रोवाइड इक्विटी कैपिटल और शेयर्स टू द एंटरप्रेनर विच कुड बी यूज फॉर द परचेस ऑफ एसेट एज वेल एज फंड बिजनेस ऑपरेशन. फंड बिजनेस ऑपरेशन यानी क्या, अभी आपके पास शेयर्स वगैरह है बट आपके पास पैसा नहीं है, तो यू कैन सेल दो शेयर्स एंड यू कैन बाय द मनी. उससे आप आपके जो भी ज़रूरत है, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म ज़रूरत है, वो पूरी कर सकते हो. ऑपरेशनल इफिशेंसी. कैपिटल मार्केट हेल्प्स इन अचीव द ऑपरेशनल इफिशेंसी बाय लोअरिंग द ट्रांजैक्शन कॉस्ट, लोअरिंग द सेटलमेंट टाइम इन परचेज एंड सेल ऑफ स्टॉक. अभी ऑपरेशनल इफिशेंसी मतलब क्या है, इट वर्क सो स्मूथली एंड सो इफेक्टिवली. लाइक जो टाइम जो आपको लगता है स्टॉक खरीदने में, बेचने में, इट वॉन्ट टेक सो मच टाइम. ये फटाफट इफिशेंटली सब काम कर लेता है. क्विक वैल्यूएशन. सी दिस नाउ इट इज कंप्यूटराइज. सो क्विक वैल्यूएशन एंड फेयर वैल्यू मिलती है आपके डिबेंचर्स, शेयर्स के जो भी है, आपको प्रॉपर वैल्यू मिलती है उसकी. इंटीग्रेशन. कैपिटल मार्केट लीड्स टू द इंटीग्रेशन अमंग रियल एंड फाइनेंशियल सेक्टर. फाइनेंशियल सेक्टर में क्या है, ये प्रॉपर इंटीग्रेट करके रहता है. इवन इट प्राइवेट सेक्टर को भी ये संभाल के चलता है. एक्सटर्नल फंड भी अपने को प्रोवाइड होती है इससे. सो ये हर चीज़ को, एवरी मार्केट या कैपिटल मार्केट, लाइक फॉरेन मार्केट भी आता है इसमें, अपना इंडियन मार्केट भी आता है, स्टॉक एक्सचेंज मार्केट भी आता है, इन सबको एक साथ इंटीग्रेट करके
कैपिटल मार्केट अपना काम करता है. सो रोल ऑफ कैपिटल मार्केट इन इंडिया इज लाइक मोबिलाइजिंग लॉन्ग टर्म सेविंग, प्रोवाइडिंग इक्विटी कैपिटल, ऑपरेशनल इफिशियंसी, क्विक वैल्यूएशन एंड इंटीग्रेशन. नाउ जब वो इतना काम कर रहा है तो उसको कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम तो फेस होती होगी. हाँ, प्रॉब्लम्स ऑफ कैपिटल मार्केट आर लाइक फाइनेंशियल स्कैम. फाइनेंशियल स्कैम मीन्स इंक्रीजिंग नंबर ऑफ फाइनेंशियल फ्रॉड. बहुत ज़्यादा है इसमें फ्रॉड वगैरह सब बहुत ज़्यादा है. एज इट इज़ अ लॉन्ग टर्म फंड, वी हैव सीन दैट नीरव मोदी, विजय माल्या, क्या किया इन लोगों ने, सारा बैंक के साथ मिलकर स्कैम ही तो किया. दैट वॉज नथिंग बट अ फाइनेंशियल स्कैम. दे टुक द लोन फ्रॉम द बैंक ऑन अ लॉन्ग टर्म बेसिस, लॉन्ग टर्म लोन लिया और बहुत ज़्यादा अमाउंट था, करोड़ों में अमाउंट था. क्या हुआ, आज बैंक पूरा बैंकक्रप्ट हो गया है. दिस इज नथिंग बट अ फाइनेंशियल स्कैम. क्यों होता है ये? इससे क्या हो गया, लोग डिस्ट्रस्ट हो गया. आज लोगों को बैंक पे भरोसा है क्या? एक टाइम था लोग आंख बंद करके बैंक पे भरोसा करते थे. लाइक लॉकर फैसिलिटी के लिए पीपल यूज टू स्टैंड इन लाइन, लाइक वेटिंग रहता था. आज ऐसा कुछ है क्या? नहीं. फाइनेंशियल स्कैम इतने बढ़ गए हैं लाइक पीपल आर लूजिंग देयर ट्रस्ट इन द बैंक. एक ही हो रहा है पीपल, क्योंकि इतना स्कैम बढ़ गया है आजकल. इनसाइड ट्रेडिंग एंड प्राइस मैनिपुलेशन. अंदर ही अंदर क्या करते हैं ट्रेडर्स लोग, प्राइस कम ज़्यादा करते रहते हैं. जहाँ पे उनका प्रॉफिट हो रहा है वहाँ पे वो प्रॉफिट बढ़ा देते हैं. ये अंदर ही अंदर कुछ दिखाते, अंदर ही अंदर स्कैम करते हैं एंड बाहर पब्लिक को कुछ और दिखाते हैं. इससे क्या होता है, सारा मार्केट खराब होता है. इनसाइड ट्रेडर मीन्स बाइंग एंड सेलिंग ऑफ सिक्योरिटी बाय समवन हु हैज एक्सेस टू नॉन पब्लिक इन्फॉर्मेशन और अनपर्सनलाइज्ड इन्फॉर्मेशन. लाइक वो इन्फॉर्मेशन पब्लिश नहीं है, अनपर्सनलाइज्ड है, किसी को पता नहीं है, बट उसके अंदर भी आप झोल माल करके आप पैसे कमा रहे हो. प्राइस मैनिपुलेशन इज अनदर हैंड मीन्स टू सप्लाई रेज ऑफ प्राइस ऑफ शेयर्स. अननेसेसरी आप प्राइस ऑफ शेयर्स बढ़ा रहे हो. क्यों बढ़ा रहे हो? ताकि आप प्रॉफिट कमाओ. बट इससे क्या होता है, मार्केट कैपिटल खराब हो गया ना. बहुत से लोग इलीगल प्रैक्टिस कर रहे हैं जो स्मूथ फंक्शनिंग ऑफ कैपिटल मार्केट को अफेक्ट कर रहा है. इनएडुकेट डेप्ट इंस्ट्रूमेंट. इनएडुकेट डेप्ट लाइक बॉन्ड्स, डिबेंचर, दिस आर नथिंग बट अ डेप्ट इंस्ट्रूमेंट. देर इज नॉट मच ट्रेडिंग इन डेप्ट सिक्योरिटी ड्यू टू नैरो इन्वेस्टमेंट बेस, हाई कॉस्ट ऑफ एश्योरेंस एंड लैक ऑफ एक्सेसिबिलिटी टू स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस. अभी डिबेंचर्स हर कोई खरीद नहीं सकता. डिबेंचर्स का रेट बहुत ज़्यादा रहता है तो हर कोई खरीद नहीं सकता. तो इट इज़ नॉट फेयर. ये जो शॉर्ट टर्म है, लॉन्ग टर्म वाले रहते हैं फंड वाले, दे आर नॉट एबल टू बाय दैट एंटरप्राइज. जो शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म एंटरप्राइजेस हैं, दे फेल टू बाय दैट. डिक्लाइन इन द वॉल्यूम ऑफ ट्रेड. इसमें कोई सिक्योरिटी है ही नहीं आपको. इसमें बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन है, बहुत ज़्यादा स्कैम हो रहा है. तो क्या करोगे आप? विल यू इन्वेस्ट योर मनी इन शेयर्स एंड डिबेंचर्स? नो, नो वन विल इन्वेस्ट देयर मनी इन शेयर्स एंड डिबेंचर. को इतनी आसानी से नहीं करता. आज अपना स्टॉक मार्केट भी इतना फ्लक्चुएशन होता है. किसी ने स्टॉक एक्सचेंज में कमा लिया तो कमा लिया, कोई स्टॉक एक्सचेंज में पूरे बर्बाद भी हो चुके हैं. दे हैव बिकम बैंकक्रप्ट ड्यू टू स्टॉक एक्सचेंज. इसीलिए लोग स्टॉक एक्सचेंज में शेयर्स एंड डिबेंचर्स में ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करते हैं. लैक ऑफ इंफॉर्मेशनल इफिशियंसी. मार्केट इज सेट टू बी एन इफेक्टेड बाय स्टॉक को इनकॉर्पोरेट इन. प्रॉपर इन्फॉर्मेशन हर चीज़ का अपने को नहीं मिलता है. हाउएवर इसकी वजह से क्या होता है, अपन पीछे रह जाते हैं. नाउ रिफॉर्म इंट्रोड्यूस्ड इन द कैपिटल मार्केट. सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया वॉज एस्टेब्लिश्ड इन 1988 बट गिवन स्टैट्यूटरी पावर इन 1992 टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द इन्वेस्टर एंड प्रमोट द डेवलपमेंट ऑफ द सिक्योरिटी मार्केट. अभी शेयर्स का मार्केट है, जैसे अपन स्टॉक मार्केट, स्टॉक एक्सचेंज मार्केट बोलते हैं, ये एस्टैब्लिश हुआ था 1988 में. बट इसको पावर ज़्यादा कुछ भी नहीं थी, स्टैट्यूटरी पावर कुछ भी नहीं थी. इट गॉट इट्स स्टैट्यूटरी पावर इन 1992 जस्ट फॉर द इंटरेस्ट ऑफ द इन्वेस्टर एंड टू प्रमोट द डेवलपमेंट ऑफ द सिक्योरिटी मार्केट. देन नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, द लीडिंग स्टॉक एक्सचेंज इन इंडिया वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 1992. देन कंप्यूटराइज क्लियरिंग बेस्ड ट्रेडिंग सिस्टम वॉज इंट्रोड्यूस एज अ पार्ट ऑफ मॉडर्नाइजेशन. आज भी आप बॉम्बे वगैरह जाओगे स्टॉक एक्सचेंज मार्केट, आपको नीचे टीवी स्क्रीन पे आपको दिखेगा कि सारा कंप्यूटराइज रेट. आज स्टॉक एक्सचेंज का रेट क्या चल रहा है, निफ्टी का रेट क्या चल रहा है,
गोल्ड का रेट क्या चल रहा है, जो भी लोग स्टॉक एक्सचेंज में खेलते हैं दे गेट एवरीथिंग कंप्यूटराइज इंफॉर्मेशन राइट. आप बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जाओगे तो लाइक बोर्ड पे ही पड़े इसमें यू विल सी दैट इट हैज़ बीन डिस्प्लेड. सेम थिंग इन द न्यूज़ ऑल्सो, आप न्यूज़पेपर में भी आप देख सकते हो, आपको पूरा स्टॉक एक्सचेंज का इंफॉर्मेशन मिलेगा. डीमैट अकाउंट हैज़ बीन इंट्रोड्यूस सिंस 1996 टू फैसिलिट ईजी परचेज एंड सेल ऑफ शेयर्स बाय द इन्वेस्टमेंट थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. डीमैट अकाउंट जो शेयर्स में डील करते हैं, दोज हू डील इन द स्टॉक एक्सचेंज मार्केट, उनके लिए डीमैट अकाउंट ओपन करना कंपलसरी है. एंड कमर्शियल बैंक प्रोवाइड यू ऑल द फैसिलिटी ऑफ द डीमैट अकाउंट. ये क्यों डीमैट अकाउंट ओपन करना पड़ता है, ताकि आप रोज सेल्स जो परचेस एंड सेल जो शेयर्स का काम करते हो वो आप इजीली कर सकते हो घर पे बैठे बैठे थ्रू योर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. यू कैन डू ऑल द बैंकिंग सर्विसेज. नेक्स्ट इज इंक्रीज्ड एक्सेस टू ग्लोबल फंड्स बाय इंडियन कंपनीज वॉज परमिटेड थ्रू अमेरिकन डिपॉजिट रिसिट्स एंड ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिट्स. इसमें क्या है, इंडियन कंपनीज वॉज परमिटेड अमेरिकन कंपनी से लाइक डिपॉजिट करना. वी स्टार्टेड डूइंग स्टॉक एक्सचेंज इवन ग्लोबली. सो हियर वी एंड अप आवर टॉपिक टूडे. इफ यू हैव एनी डाउट जस्ट मेल इट टू माई मेल आई डी. थैंक यू.